नमस्कार, मैं हूं श्वेता रेड्डी, बीजेपी महिला नेता न्यू दिल्ली से। आज मैंने ये अतीक अहमद, अशरफ अहमद, द मोस्ट डेंजरस गैंगस्टर्स ऑफ यूपी, आई जस्ट वांटेड टू टॉक अबाउट दोज पीपल एंड व्हाट काइंड ऑफ मेस दे हैव डन इन द उत्तर प्रदेश एंड हाउ नाउ द पीपल आर सेलिब्रेटिंग आफ्टर द मर्डर ऑफ द मोस्ट डेंजरस गैंगस्टर्स अतीक अहमद एंड अशरफ अहमद. As far as the present news is concerned, human rights body issues notice to UP police or gangsters murder. In its notice to Director General of Police of Uttar Pradesh and the Commissioner of Police of Prayagraj, the Commission sought reports from them within 4 weeks. New Delhi, the National Human Rights Commission (NHRC) has issued a notice to Uttar Pradesh Police or killing of gangster politician or the killing of gangster politician Atiq Ahmed and his brother Ashraf when they were being escorted by police in Prayagraj, officials said on Tuesday in its notice to the Director General of Police of Uttar Pradesh and the Commissioner of Police of Prayagraj. The commission sought reports from them within 4 weeks. The reports should cover all the aspects leading to the killings, copies of medical legal certificates of the dead, inquest report, postmortem report, video cassette, series of postmortem examination, site plan of scene of occurrence of the crime and magisterial inquiry report. It added, Atiq Ahmed and Ashraf Ahmed were shot dead at point blank range by 3 men posing as journalists in the middle of a media interaction on Saturday night when police personnel were escorting them to a medical college in Prayagraj for a checkup. They were brought to Prayagraj from Gujarat and Bareilly prisons for interrogation connection with the killing of Umesh Pal and his two police security guards earlier this year. The brothers were in handcuffs when they were killed in full view of camera crews. The horrifying visuals were circulated widely on social media platforms and television channels. The last rites of Atiq Ahmed's son Asad, who was gunned down in a police encounter in Jhansi on April 13th, were performed in Prayagraj just hours before the shooting. NHRC issues notice to UP police for killing of Atiq Ahmed and brother. So, ये ज़्यादा most dangerous gangsters of UP के बारे में मैं आज बात करना चाहती हूँ. अभी UP जो public है, who have been harassed by Atiq Ahmed and Ashraf Ahmed and Asad, Atiq's son was also been shot dead. ये बहुत सेंसेशनल केस है और ये बहुत सेंसेशनल मर्डर भी है. ये यूपी चरित्र में वो भी यू नो हिस्टोरिकल केस बन गया, क्योंकि योगी जी कैसा यूपी का सरकार चल रहा है और योगी जी का मार्क स्पष्ट है. वो जो लॉ एंड ऑर्डर का इश्यू है वो धीरे धीरे ठीक हो रहे हैं उत्तर प्रदेश में. आपको पता है हम तेलंगाना से, हम तेलंगाना और आंध्र प्रदेश जो तेलुगु स्पीकिंग स्टेट्स रहते हैं, हम सोचते हैं उत्तर प्रदेश इज द केयर ऑफ एड्रेस फॉर मर्डर्स, गैंग रेप्स एंड ऑल्सो इट इज केयर ऑफ एड्रेस फॉर गैंगस्टर्स. जो भी मर्डर्स होते तेलंगाना में और आंध्र में, सुपारी देके उत्तर प्रदेश गैंगस्टर्स को उधर भी मर्डर और रेप्स करने के लिए बड़ा बड़ा लोगों कोशिश करते हैं. और वो ऑलरेडी जैसा मर्डर्स हो चुका तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में, सो इतना पॉपुलर है उत्तर प्रदेश, लेकिन वो दोज डेज आर गॉन. सो अभी उत्तर प्रदेश इज बीइंग ब्रांड एम्बेसडर फॉर स्पिरिचुअलिटी. उत्तर प्रदेश is being brand ambassador for Hindutva. Uttar Pradesh is being brand ambassador for Hindu Dham. ये मोदी जी के कारण और योगी जी के कारण ये हो रहे है. और आप अभी हमारा view about Uttar Pradesh, अभी Telugu speaking वाला जो रहते हैं, South Indians रहते हैं, not only Telugu speaking people, the entire belt of South India, you can take Karnataka or Tamil Nadu or Kerala and Telangana, Andhra states,
when you take the entire South belt, abhi to the definition of Uttar Pradesh has been changed and the view towards Uttar Pradesh, the way looking towards Uttar Pradesh has been changed. इसलिए मैं बोल रही हूँ उत्तर प्रदेश इज जियोग्राफिकली द हाइएस्ट पॉपुलेटेड एरिया इन द कंट्री, हमको पता है. लेकिन पहले ये मर्डर का प्लेस थे, ये रेप्स का प्लेस थे, ये गैंगस्टर्स का प्लेस थे. लेकिन अभी ये अतीक अहमद और अशरफ अहमद को खत्म होने के बाद नया चरित्र बन रहे हैं योगी जी. ए योगी जी इतना कमिटेड लीडर है, स्पिरिचुअल लीडर है, इतना डिटरमाइंड लीडर है. हमको अभी अभी धीरे धीरे उत्तर प्रदेश लोगों को और ग्लोबल जो पब्लिक हिंदुत्व को ज्यादा मानते, हिंदू धर्म के ऊपर विश्वास रखते, हिंदू धर्म को फॉलो करते, वो लोग को व्यू में, वो लोग को सोच में आज योगी जी भगवान बन गया. हनुमान जैसा योगी जी उत्तर प्रदेश को संरक्ष कर रहे, योगी जी उत्तर प्रदेश को परिपालन कर रहे, योगी जी सरकार उत्तर प्रदेश को ज्यादा प्रोटेक्ट कर रहे हैं. अभी तो उत्तर प्रदेश पीपल अभी बोल रहे हैं, पहले थे वैसा. आप मिर्जापुर वेब सीरीज में देखा, उत्तर प्रदेश ये लोग ज्यादा अनपढ़ रहते थे और ज्यादा उसको क्या बोल सकते, बिलो पावर्टी लेवल पब्लिक भी ज्यादा रहते हैं लेबर करने के लिए. तेलंगाना, आंध्रा, दूसरा साउथ जगह लंबे लंबे समय तक इधर बच्चे और बीवी को छोड़कर उधर आके वो इंफ्रा का काम करते, कॉन्ट्रैक्टर का काम करते और रेजिडेंट वो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम, कुली का काम करते थे. लेकिन अभी बिकॉज ऑफ योगी जी, बिकॉज ऑफ द ब्रांड दैट इज बीन क्रिएटेड बाय द लिविंग हनुमान, मेरी सोच में कभी भी मैं योगी जी के बारे में सोचती या योगी जी के बारे में सुनती या योगी जी के बारे में पढ़ती मैगजीन में या यूट्यूब में उसका न्यूज देखती या कोई आदमी उत्तर प्रदेश से फोन करके योगी जी के बारे में बताते तब मैंने सोचती कि योगी जी इज द लिविंग हनुमान. पता नहीं हमको हनुमान कैसे रहते हैं, लेकिन हनुमान का चित्र है, हनुमान का आइडल है. बचपन से हम एक ही हनुमान को देखा, लेकिन दूसरी नया शेप और नया आकार जो हो सकते तो वो योगी जी का आकार है. बहुत बहुत धन्यवाद योगी जी. जब हम ये नॉर्थ इंडिया आ गए थे, 3 साल हो गई मैंने दिल्ली शिफ्ट होकर तेलंगाना से. पहले हम नोएडा में रहते थे, बाद में दिल्ली आ गए. उत्तर प्रदेश इज द मोस्ट पावरफुल प्लेस, मोस्ट ऑफ द स्पिरिचुअल टेम्पल्स आर बीन एस्टेब्लिश्ड इन उत्तर प्रदेश. सो आई एम सो थैंकफुल फॉर योगी जी फॉर गिविंग सच अ वंडरफुल सिक्योरिटी एंड सेफ्टी फॉर द पब्लिक ऑफ उत्तर प्रदेश. एंड दिस विल डेफिनेटली बी अ हिस्टोरिकल केस, जो वॉट एवर दैट विल बी हर्ड इन द courts through judges or anything in this case, that is a secondary matter for me. As of now, usko khatam kiya, wo gangsters ka story khatam kiya, wo gangsters ka chapter khatam kiya. Yogi ji, jai BJP, jai Modi, jai Yogi ji.